इतना जो बाढ़ पीड़ित अभी है और इतना बाढ़ का जो वहाँ पे प्रकोप है, हम बहुत ज़्यादा हम लोग मदद तो नहीं कर सकते, लेकिन हमारी संस्था की तरफ से आज से एक कार्यक्रम का शुरुआत किया जा रहा है, जिसमें अमित अग्रवाल और नितिन मित्तल जी के नेतृत्व में एक सहयोग राशि एकत्रित की जाएगी और बिहार सरकार को भेजी जाएगी, जिसकी शुरुआत हम यहीं से करेंगे। और अपने तरफ से जो भी लोग कुछ देना चाहें दे सकते हैं, या फिर यहाँ से शुरुआत होगी हमारी और एक हफ्ते का एक कार्यक्रम चलेगा। एक हफ्ते के बाद जो भी हमारे पास सहयोग राशि आती है उसको डीसी के माध्यम से, उपायुक्त के माध्यम से हम वहाँ पे भेजेंगे। धन्यवाद।